हेलो गाइज, आपने बचपन में इस प्रकार की एरोप्लेन तो जरूर उड़ाई होंगी। गाइज आज हम क्या करने वाले हैं कि उससे भी बड़ी एरोप्लेन बनाने वाले हैं और उसके पीछे हम क्या करेंगे कि इस प्रकार के रॉकेट लगा देंगे और फिर इसको चलाने वाले और देखने वाले कि ये किस तरीके से चलती है। और गाइज आज हम इस एरोप्लेन को बनाने के लिए इस प्रकार के पेपर का यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए गाइज एरोप्लेन बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए गाइज इस पेपर से एरोप्लेन बनाते हैं। तो गाइज हमने इस प्रकार के एरोप्लेन बनाए हैं। आप किस तरीके से बनाते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो चलिए गाइज इसके अंदर रॉकेट लगाते हैं। तो गाइज हमने जो एरोप्लेन के अंदर दिवाली रॉकेट लगाए थे वो हमारे खारिज निकल चुके हैं। तो गाइज अब हमने शुगर रॉकेट बनाया और इससे एरोप्लेन के अंदर लगाया। तो चलिए इसको ट्राई करते हैं और देखते हैं कि ये किस तरीके से चलता है। तो गाइज हमारा ये एरोप्लेन तैयार कर लिया, यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ पर कनेक्शन कर लिया इलेक्ट्रॉनिक। तो चलिए इसको उड़ाते हैं। तो गाइज आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे एरोप्लेन के टुकड़े टुकड़े हो चुके हैं। तो गाइज आपने देखा कि हमारा एरोप्लेन ऊपर तो गया था, ऊपर जाने के बाद हमारा एरोप्लेन फट गया था। तो गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और गाइज आपके पास कोई नया आइडिया हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।